नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल में। आज हम आपको खांसी से छुटकारा पाने के उपाय बताएंगे। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, खांसी अक्सर सर्दी, जुकाम और सुस्त हवाओं के कारण होती है। खांसी अत्यधिक पीड़ादायक और परेशान करने वाली होती है। खांसी लगातार होने से सीने तथा सर में दर्द होने लगता है। सूखी खांसी की वजह से ज्यादा संक्रमण फैलता है। इससे कीटाणु हवा में मिल जाते हैं और दूसरे के शरीर में प्रवेश कर जाते हैं, जिससे दूसरा व्यक्ति भी संक्रमित हो जाता है और उसे भी इस वजह से खांसी हो जाती है। वैसे तो खांसी के लिए बाजार में अनेकों दवाई है, लेकिन इसका इलाज हमें घर पर ही मुफ्त में मिल जाए तो क्या बात होती है। दोस्तों, आयुर्वेद में हर बीमारी का इलाज है और ये इलाज बहुत ही असरदार होते हैं। इसलिए हम आपको खांसी से हमेशा के लिए छुटकारा पाने का नुस्खा बता रहे हैं, जो इस प्रकार है। दोस्तों, नुस्खा बनाने के लिए आवश्यक सामग्री, पहले तो आप शहद ले लीजिए, हल्दी ले लीजिए और अदरक का रस। नुस्खा बनाने के लिए आधे कप पानी में 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का रस मिलाकर इस मिश्रण को थोड़ी देर उबालिए ताकि वह आधा बचे। अब इसे ठंडा करके सेवन करें। इसके 2 से 3 बार सेवन करने से खांसी ठीक हो जाएगी और सर्दी जुकाम से भी छुटकारा मिलेगा। शहद और हल्दी खांसी में किसी दवाई से ज्यादा असरदार होती है। अगर खांसी 2 से 3 बार में ठीक ना हो तो इसका उपयोग ज्यादा भी कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताएं।